वेलकम टू एडुजोस में आप सभी लोग का स्वागत है। दोस्तों, आरआरबी ग्रुप डी की मैथ्स का ये चौथा वीडियो है। इसके अंदर हम लोग जो है 2018 के जितने भी मैथ्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो यहाँ पर इस वीडियो के अंदर डिस्कस करते हैं। तो ये चौथा पार्ट है। इससे पहले हमने 3 वीडियो उपलब्ध करा दिए हैं। आपने अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको वो लिंक दिया गया है, उस लिंक पर क्लिक करके आप वो तीनों वीडियो देख सकते हैं। आने वाली भी जो वीडियो है वो उसी लिंक के अंदर जो है अपडेट होती रहेगी, तो आप उस प्लेलिस्ट को सेव भी कर लीजिए। चलिए, इसमें हम लोग देखेंगे मैथ्स के 10 महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि 2018 में पूछे गए हैं। लगातार जितने भी शिफ्टों में एग्जाम्स हुए हैं उन सभी शिफ्टों के क्वेश्चंस यहाँ पर कलेक्ट करके आपको वीडियो उपलब्ध कराई जा रही है। जो आने वाले 2019 की प्रतियोगिता परीक्षा जो कि रेलवे की ग्रुप डी की परीक्षा है, या फिर आप जेई कह लें या फिर आप एनटीपीसी कह लें, इन सभी में इस तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि ये बेसिक क्वेश्चन है जो कि ग्रुप डी लेवल का है। उससे हाई लेवल का आपको जेई और एनटीपीसी में मिल सकता है देखने को, या सेम क्वेश्चन भी दिख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले आप सभी लोग से रिक्वेस्ट करूंगा, जिन लोगों ने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि आपको हमारी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। उसके बाद आप इस वीडियो पर, हम लोग टारगेट करते हैं 1000 लाइक का, उम्मीद करते हैं जल्दी आप इसको पूरा कर देंगे और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो पहला प्रश्न है वो यहाँ पर है, अलग अलग समय पर दो पाइप किसी टंकी को भरने में क्रमशः 5 घंटे और 8 घंटे का समय लेते हैं, जबकि एक अन्य तीसरा पाइप उसे 3.2 घंटे में खाली कर सकता है। पूरी तरह से खाली टंकी में तीनों पाइप एक साथ खोलने पर टंकी को पूरा भरने में कितना समय लगेगा। ठीक है, दिखने में क्वेश्चन काफी लंबा है, लेकिन अगर आप इसको ध्यान से देखें तो बहुत आसानी से कर सकते हैं। इसको करने का दो तरीका, एक डायरेक्ट फार्मूला भी होता है, आप सभी को पता होगा कि वो फार्मूला होता है एक्स वाई जेड डिवाइडेड बाय, इसमें यहाँ पर वाई जेड प्लस एक्स जेड माइनस एक्स वाई। ये माइनस एक्स वाई लास्ट में, देखिए यहाँ पर जो एक्स इसको मानते हैं एक्स, इसको वाई और इसको जेड। इस स्थिति में ये फॉर्मूला पुट होता है और इतने घंटे में जो है वो काम खत्म होगा। तो ये इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर दो टंकी है जो भरने में समय लगाती है और एक टंकी है जो खाली है, इसलिए लास्ट में यहाँ पर जो है माइनस लगा होता है। एक तो ये होता है। दूसरा जो है, इसी फॉर्मूले के बेस पर आप सिंपली एक इस तरह से भी यूज कर सकते हैं, जैसे ये 5 घंटे में काम करता है तो इसके 1 घंटे का काम निकाल लीजिए। इसके 1 घंटे का काम कितना होता है 1/5, 1/5। और उसी तरह से फिर इसके 1 घंटे का काम कितना होगा 1/8। उसके बाद जो नेक्स्ट दिया गया आपको 3.2 घंटा, तो आप इसको देखिए 3.2 घंटे को अगर आप इसको कन्वर्ट करेंगे तो 3.2 डिवाइडेड बाई 10 होता है। ये दशमलव हटा देंगे तो इतना हो गया। ये होता है कितने, ये पूरे इतने घंटे में खाली करता है, यानी इसका भी एक काम है। तो इसके 1 घंटे का काम कैसे होगा, 10 ऊपर चला जाएगा और 32 नीचे आ जाएगा। तो 10 जब ऊपर जाएगा और 32 नीचे आ जाएगा, तो आप इसको देखिए 10/32, और ये हो गया 5 दूना 10, 16 दूना 32। तो ये 5/16 होता है। ठीक है, इसके कितने 1 घंटे का काम। तो यहाँ पर -5/16 कर लीजिए, यानी इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो आपको 1 घंटे का सबका काम निकल जाएगा। ठीक है, जब इसको करेंगे आप तो इसका एलसीएम कितना आता है 80। उसके बाद यहाँ 5 से ये 16, 8 से ये 10 और 16 से ये 5। तो यहाँ हो गया 26 माइनस 5, कितना हो गया 26 माइनस 25 होगा ना, 16 पंचे ये 25 होगा, 16 पंचे 80 और 5 5 25। तो यहाँ पर हो गया आपके पास 26 - 25 डिवाइडेड बाई 80। ये हो जाता है आपके पास 1/80। तीनों मिलकर जब ये काम कर रहे हैं, ठीक है, यानी ये जो ये वाला नल है ये भी स्टार्ट हो गया, ये भी स्टार्ट हो गया और ये भी स्टार्ट हो गया। ये जो है वो खाली करते हैं और ये भरते हैं, ये भी भरते हैं। तीनों को जब एक साथ काम कर लिया जाएगा तो ये 1/80 घंटे में, ये 1/80 जो है इनका काम होता है कितने में, 1 घंटे में। तो 1 घंटे में अगर कोई चीज 1/80 करता है 1 घंटे में, 1 आवर में, तो एक काम को कितने घंटे में करेगा 80 घंटे में। तो यही था 80 घंटे को। अब यहाँ पर सवाल आपको दिया गया, घंटा नहीं दिया गया यहाँ पर दिन में, क्योंकि 80 घंटे को आपको दिन में करना है। तो आप 24 से डिवाइड लगाएंगे, 24 से 3 दिन में ये कट जाएगा, उसके बाद बच जाएगा आपके पास 8 घंटा। तो 3 दिन और 8 घंटा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दो सह अभाज्य जिसको को प्राइम नंबर कहते हैं, को प्राइम नंबर, दो सह अभाज्य संख्या जो a और b है उनका लघुत्तम समापवर्तक क्या होगा यदि a b से बड़ा है। a जो है वो b से बड़ा है, तो इनका लघुत्तम समापवर्तक यानी LCM आपसे पूछा जा रहा है।
देखिए सबसे पहले तो को प्राइम नंबर यानी सहअभाज्य संख्या आपको समझनी होगी। सहअभाज्य संख्या जो है वैसी संख्या होती है जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए, मान लीजिए एक 14 है और एक संख्या है 15, ठीक है। तो ये सहअभाज्य संख्या है। क्यों है सहअभाज्य संख्या, मैं आपको बताता हूँ। 14 का यहाँ पर अगर आप फैक्टर करते हैं तो आपको 14 का क्या क्या फैक्टर मिलेगा, 1 मिलेगा, 2 मिलेगा, 7 मिलेगा और 14 मिलेगा। ठीक उसी तरह 15 का अगर आप करते हैं तो क्या मिलेगा, 1, 3, 5 और 15, ठीक है। ये इसका फैक्टर है। लेकिन इसमें से कॉमन फैक्टर हमें देखना है कि दोनों में जो सबसे बड़ा कॉमन फैक्टर है वो सिर्फ 1 होना चाहिए। तो देखिए कॉमन इसमें कोई भी चीज़ है नहीं है, सिर्फ एक है और सबसे बड़ा फैक्टर यही है जो दोनों में कॉमन है। ध्यान से देखिए इसको, दोनों में कॉमन क्या है, एक है। तो जब इस तरह की नंबर्स होती है तो इसको कहते हैं को प्राइम नंबर यानी सहअभाज्य संख्या। और यही जो है जो सबसे बड़ा कॉमन यानी ग्रेटेस्ट कॉमन डिविजर इसको बोलते हैं, सबसे बड़ा विभाजक जो कि कॉमन है दोनों में, वो अगर एक है तो HCF जो है वो है और वो भी जो है एक होगा। तो सहअभाज्य संख्या यानी को प्राइम नंबर का जो HCF है वो ऑलवेज एक होता है, ये याद रखिएगा। उसके बाद यहाँ पर LCM पूछा गया है अब आपसे। तो देखिए आपके सामने ये दो चीज़ें रखी है मैंने, जो इसके दोनों के फैक्टर निकाले हुए हैं। तो ये दोनों फैक्टर को आप ध्यान से देखिए, दोनों फैक्टर में आपको कॉमन चीज़ तो मिल गई। LCM जब आप निकालते हैं किसी चीज़ का, जैसे कि 3 और 9 का LCM निकालते हैं तो इसके फैक्टर अलग करते हैं, इसके फैक्टर करते हैं। उसके बाद दोनों में जो कॉमन है वो लेते हैं और जो दोनों में कॉमन नहीं है वो लेते हैं, उसको मल्टीप्लाई करते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए 3 एकम 3, 3 तिया 9, फिर यहाँ पर 3 एकम 3, 3 एकम 3, तो ये इस तरह से मल्टीप्लाई हो गया तो इसके 9 होते हैं। तो अगर आप देखें कि जब दोनों में कोई चीज़ कॉमन है ही नहीं, जैसे 2 और 5 का एलसीएम लेना हो तो दोनों में कॉमन नहीं है तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं सीधे। तो ठीक उसी तरह से जब कॉमन है वो एक, तो उसको छोड़ दो आप, बाकी जो चीज़ें बची है, क्योंकि एक से मल्टीप्लाई करोगे तो एक ही है, वो संख्या खुद आ जाएगी जिससे आप मल्टीप्लाई करते हो एक को। तो यहाँ पर आप 2 है, 7 है, 14 है, इसको मल्टीप्लाई करोगे इंटू 3 है, 5 है और 15 है। इसको आपस में जो मल्टीप्लाई करोगे यही इसका एलसीएम होगा 14 और 15 के लिए। तो यहाँ पर मैं सीधे कह सकता हूँ कि 14 और 15 को ही आपस में अगर मल्टीप्लाई कर दो तो ये इसका एलसीएम होगा, क्योंकि इसके कॉमन फैक्टर तो होते ही नहीं है, सिर्फ जो है एक होता है। अगर सहअभाज्य संख्या है तो उसकी आपस में मल्टीप्लिकेशन ही उसका एलसीएम होगा। तो ये कॉन्सेप्ट था जो आपको समझना था कि अगर कोई संख्या यहाँ पर दी हुई है ए और बी, जो आपके सामने लिखा हुआ है यहाँ क्वेश्चन में, तो इसमें HCF जो होगा वो क्या होगा, HCF जो है वो जैसे कि यहाँ पर नंबर होता तो HCF ऑलवेज 1 होता है सहअभाज्य संख्या का, और LCM जब निकालना हो तो इसको आपस में आपको मल्टीप्लाई कर देना है इस दो नंबर को। तो A इंटू बी यानी AB जो है ये इसका HCF हो जाएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन के अंदर AB हो जाएगा, ऑप्शन नंबर A जो है वो राइट आंसर होगा। देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प आवर्ती दशमलव का उदाहरण है। चार ऑप्शन आपके सामने है, सभी ऑप्शन जो है एक जैसे दिख रहे हैं, 24/30, 24/60, 24/90, 24/120, यानी हर जो है सबका चेंज हो रहा है और अंश में सबकी जो वैल्यू है वो सेम है 24, यानी 24 में भाग लगाना है आपको अलग अलग नंबर से। तो यहाँ पर 30 है, अगर हम 30 को ना हटा के सिर्फ 3 मान लेते हैं, ठीक है, जीरो हटा देते हैं, तो भी देखिए आप इस क्वेश्चन को आसानी से कर पाएंगे। जीरो हटा दिया हमने सबको, यहाँ 3 से भाग लगाएंगे 8 बार में कट गया। यहाँ पर 6 से लगाएंगे 4 बार में ये कट गया। जीरो इसका भी हटा देते हैं, 9 से लगाएंगे तो ये नहीं कट रहा है। यहाँ पर 12 से लगाएंगे तो 2 बार में ये कट जाता है, ठीक है। अब बच गए आपके पास नंबर ये, तो ये वाला आंसर हो जाएगा। अब लेकिन इसको डिटेल में देख लीजिए आप, 24 को 90 से भाग लगाने पर, देखिए 90 से 24 में भाग लगाएंगे तो यहाँ पर हम इसको और छोटा भी कर सकते हैं, लेकिन 90 से इसमें 24 में भाग नहीं लग रहा है, तो ठीक है, एक दशमलव लिख के हम यहाँ पर एक जीरो ले आते हैं। अब यहाँ पर इसको भाग लगाएंगे तो 2 बार में लगेगा 180, आपके पास बच गया 60। 60 जो है फिर नहीं लगेगा तो हम एक बार जीरो उतार सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर 90 से जब आप भाग लगाएंगे तो कितनी बार में लगेगा, यहाँ पर देखिए 90 से जब आप भाग लगाएंगे तो कितनी बार में लगेगा, 9 छाए 54, 540, फिर ये 60 बच गया, फिर आप जीरो उतारोगे। इस तरह से अगर आप उतारते चले जाओगे ये 6 से डिविजिबल इस तरह से होता चला जाएगा, यानी ये आवर्ती दशमलव के बाद ये जो 6 दिख रहा है ये कंटिन्यू आपको 6 दिखता जाएगा, ये कभी खत्म नहीं होगा, तो इसी को आवर्ती दशमलव कहते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, निम्न पाई चार्ट भारत में मोबाइल निर्माता कंपनियों के बारे में जानकारी देता है। सभी कंपनियों द्वारा निर्मित कुल मोबाइल फोन की संख्या, यहाँ पर आपके सामने संख्या दी हुई है, ये आप देख सकते हैं।
ये 12,40,000 यहाँ पर कुल मोबाइल निर्माता कंपनियों की जो संख्या है तो के द्वारा जो कुल मोबाइल फ़ोन निर्मित हुए हैं, टोटल मोबाइल 12,40,000। अब यहाँ पर पाई चार्ट आपको दिख रहा है, एक सर्कल में इन्होंने इस तरह से परसेंटेज जो है वो बना दिया है सबके लिए, ठीक है। ये इस तरह से परसेंटेज इन्होंने डिवाइड किया हुआ है। अब यहाँ पर कंपनी का नाम भी लिखा हुआ है, ये ABC जो है वो कंपनी है, XYZ कंपनी है, ये PQR है, ये DEF है और ये LMN है। यहाँ पूछा जा रहा है किस कंपनी के द्वारा सबसे ज़्यादा मोबाइल फ़ोन निर्मित किए गए। तो आप यहाँ पर परसेंटेज देख लीजिएगा तो उसी से आपको पता लग जाए सबसे ज़्यादा परसेंटेज किसका है, 30% है। ये किसका है, LMN कंपनी के द्वारा है। तो डायरेक्ट आंसर आप कर दीजिएगा LMN के द्वारा जो है सबसे ज़्यादा मोबाइल निर्मित किए गए, क्योंकि ये डेटा जो ये दिया गया है 12,40,000, इसी का 30% निकालना है। बाकी ये जो है उससे कम होगा। उसके बाद ये नंबर आएगा इसका तीसरे नंबर पे, ये चौथे पे और ये पाँचवें पे। तो इसका आंसर बहुत ही आसानी से आप दे सकते हैं। लेकिन अगर वो पूछ सकता था कि LMN के द्वारा कितने मोबाइल फ़ोन बनाए गए, कंपनी LMN के द्वारा कितने मोबाइल फ़ोन बनाए गए, तो आपको 12,40,000 का 30% निकालना होता है। 30% आप इसका निकालते इस तरह से। तो यहाँ पर 12,40,000 के बदले अब 1,24,000 होता, इंटू में 3 हो जाता। तो ये इसका राइट आंसर हो जाता, ठीक है। तो इस तरह से दूसरी कंपनी का भी आपसे पूछा जा सकता था कि ये 5 DEF जो है कितना निकालता है। तो DEF जो है 12,40,000 का 5% निकालता है, तो फिर ये 5% आपको इस तरह से लिखना होता। अब ये 12,400 इंटू 5 करना होता। तो ये जो आंसर आता ये आपके लिए कंपनी DEF के लिए टोटल मोबाइल जो है कितना निर्माण किया गया वो यहाँ पर डेटा होता। यहाँ पर इस क्वेश्चन के अंदर जो आंसर हो जाएगा वो होगा LMN के द्वारा सबसे अधिक मोबाइल निर्माण किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यदि मैं एक वस्तु को 595 रुपये में बेचता हूँ तो मुझे 19% का लाभ होता है। यदि मैं इसे 475 रुपये में बेचता हूँ तो मुझे होने वाले लाभ या हानि का प्रतिशत क्या है। यहाँ पर क्लियर आपको नहीं बताया कि प्रतिशत लाभ बताइए या प्रतिशत हानि, वो पूछ रहा है कि क्या होगा, प्रतिशत लाभ होगा या प्रतिशत हानि होगा, और होगा तो कितना होगा। जब भी कभी भी आपके पास लाभ की बात आती है तो आप उसमें क्या कर देते हैं, जैसे यहाँ पर 19% लाभ की बात की गई तो आप मन में आ जाएगा सीधे 119, ठीक है। क्योंकि कोई वस्तु है जो 100 रुपये की मान लीजिए खरीदी गई थी, 19% के लाभ पर 119 में बेची गई, तो सीधे आपके दिमाग में होना चाहिए जब भी इस तरह से हो 19% लाभ तो 119, और जो है खरीदा गया था 100 में। अब 119 में खरीदा जो है वो बेचा गया और खरीदा गया 100 में। ठीक उसी तरह से यहाँ देखिए 595 में बेचता है तो 119 पर 19% का लाभ है, तो इसके मल्टीप्लीकेशन अगर कितने भी होंगे, 3 हो 4 हो, गुणज में ही है। ये देखिए 595 जो है वो इसके गुणज में है। कितने गुणज में है, 5 के गुणज में है। 119 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 595 हो जाता है। तो ठीक उसी तरह से जो खरीदा गया मूल्य है, ये विक्रय मूल्य आपको पता लग गया 5 के गुणज में है, तो क्रय मूल्य भी उतने ही गुणज में होगा। तो क्रय मूल्य जो है वो 100 रुपये का था तो 500 होगा। अब आपको CP पता लग गया 500, सेलिंग प्राइस जो है आपको पता लग गया 595। अब यहाँ पर दोबारा कह रहा है कि इसको यदि 475 में बेचता हूँ, 475 में अगर कोई चीज़ फिर से ये बेच, इसी चीज़ को अगर, ये तो था प्रॉफिट वाली बात, अब इसको भूल जाइए। यहाँ पर है 475 में अगर ये बेचता है तो इसको कितने की हानि होती है। कोई चीज़ खरीदेगा 500 रुपये में और बेचेगा 475 में, तो नुकसान हुआ। यानी नुकसान कितने का हुआ, इसको इससे लेस करेंगे, 25 रुपये का नुकसान हुआ। 25 रुपये का नुकसान कितने रुपए में हुआ है, 500 रुपये की वस्तु में हुआ है, तो नीचे 500 लिखेंगे और इसको ऊपर में 100 लिख देंगे। तो ये आपका जो आंसर आएगा ये आएगा परसेंटेज में, ठीक है। तो ये परसेंटेज हो गया 5%। 5% का नुकसान हुआ यानी हानि जो हो गई वो 5% की हुई, तो ये आंसर हो जाएगा। तो 5% हानि है यहाँ पर, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दो संख्याओं का मौसा दिया गया है 11 और उनका लौसा दिया गया है 330। यदि उसमें से एक संख्या 55 हो तो दूसरी संख्या बतानी है। ये क्वेश्चन मैंने एक वीडियो में और भी बताया था आपको कि इस तरह के क्वेश्चन बार बार देखने को मिलेंगे। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन का सिंपल एक फॉर्मूला है, लौसा यानी LCM गुने मौसा डिवाइडेड बाय एक संख्या इज इक्वल टू होता है दूसरी संख्या। अब आपसे यहाँ पर पूछा गया है, दूसरी संख्या पूछी गई है तो दूसरी संख्या बराबर आपको निकालना है लौसा गुने मौसा। तो यहाँ पर लौसा आपके सामने 11 गुने मौसा, ये 11 मौसा, लौसा जो है 330, और एक संख्या दी गई है 55। तो 11 से ये 55 बार 5 बार में कटेगा, और 5 से जब इसको करेंगे आप तो 5 छके 30, 5 छके 30, आपके पास यहाँ पर 66 नंबर आ जाती है जो दूसरी संख्या है, और यही इसका आंसर हो जाएगा। तो सेकंड नंबर हो गई ये। लौसा देखिए, लौसा कहते हैं LCM को और इसको कहते हैं HCF।
तो आप इस तरह से भी देख सकते हैं HCF या LCM इंटू HCF डिवाइडेड बाय फर्स्ट नंबर। अगर ये नहीं दी हो, दूसरी संख्या दी हुई हो और आपसे पूछा जाए कि पहली संख्या बतानी है, तो यहाँ पर आपको सेकंड नंबर लिख लीजिएगा, फर्स्ट नंबर आपका जो है वो निकल जाएगा। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो यहाँ पर जो आंसर हो गया इसका 66, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, जिसको हम सिंपली बॉडमास का रूल अप्लाई करके जो है क्वेश्चन को करते हैं। तो बॉडमास अप्लाई करेंगे, यहाँ पर देखिए 55/11 प्लस 18 माइनस 6 गुने 9। तो यहाँ पर 18 में से 6, पहले जो है इस ब्रैकेट वाली चीज़ को हम सॉल्व करेंगे। 18 में से 6 गया तो कितना बचेगा, 55/11 को आप वैसे लिख दो। उसके बाद यहाँ पर 18 में से 6 गया तो कितना बचेगा, 12 इंटू 9 इज इक्वल टू है कितना होगा। तो यहाँ पर 55 से अब आप कर सकते हो, या तो इसको डिविजिबल कर सकते हो। 55/11 कितना होगा, ये 5 होगा, प्लस 12 से 9 करते हैं तो कितना होता है, 108 होता है, और इस दोनों को जोड़ दीजिए तो कितना होगा, 113। तो 113 यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, अगला क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पर दो संख्याओं का योग 9 है, उनके व्युत्पन्नों का योग, व्युत्पन्न क्या है पहले ये समझ लीजिए, उनके व्युत्पन्नों का योग जो है वो 1/2 है। तो इन संख्याओं में से एक क्या होगी, एक संख्या आपसे पूछी गई है। व्युत्पन्न होता है, यदि कोई संख्या मान लीजिए कि 5 है तो उसका व्युत्पन्न होगा 1/5। कोई संख्या 3 है तो उसका व्युत्पन्न होगा 1/3। कोई संख्या 4 है तो उसका व्युत्पन्न होगा 1/4। तो ये चीज तो आप समझ गए व्युत्पन्न किसको कहते हैं। अब अगर कहा जाए कि व्युत्पन्नों का योग, तो 5 और उसके व्युत्पन्न यानी 5 और 1/5 इसका योग, तो वो ये योग हो जाएगा। अगर कहा जाए कि 3 और उसके व्युत्पन्न का योग, तो 3 + 1/3। ये चीजें समझ में आ गई सबको। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ क्वेश्चन दिया गया है कि दो संख्याओं का योग जो है वो 9 है। यहाँ पर दो संख्या दी गई है, मान लिया कि वो संख्या जो है योग जब दी गई है कि दो संख्या का योग 9 है, तो एक संख्या मान लेते हैं x और दूसरी है y। तो इन दोनों का योग हो गया x + y = 9। उनके व्युत्पन्न यानी x का व्युत्पन्न क्या होगा, 1/x, और y का व्युत्पन्न क्या होगा, 1/y। तो इसकी जो वैल्यू है वो दी गई है 1/2। अगर इसको सॉल्व कर ले हम लोग थोड़ा सा, तो देखिए ये एक्स वाई नीचे एलसीएम हो जाएगा, और x से करेंगे तो ऊपर y, और y से करेंगे तो x। तो ये हो जाता है 1/2। ठीक है, अब इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये आपके पास वैल्यू हो जाएगी। देखिए x + y की वैल्यू दी हुई है क्वेश्चन के अंदर, x + y कितना है, 9। यहाँ भी देखिए ऊपर में यहाँ 9 हो गया, नीचे में xy हो गया = 1/2। अब इससे करेंगे तो xy = हो जाएगा आपके सामने 18। तो xy की वैल्यू आपके पास आ गई, x + y की वैल्यू आ गई। अब आप अगर इसको ध्यान से देखें कि xy जो है वो 18 है, यानी अगर उसका गुणनफल देख रहे हैं संख्या का तो 18 है। उस संख्या को आपस में अगर जोड़ा जा रहा है तो 9 है। तो ऐसी कौन सी संख्या होगी, ध्यान से देखिए 6 × 18, 6 और 3 को अगर देखिए, दो संख्या 6 और 3, मान लीजिए ये 3 है और ये 6 है। ठीक है, तो 3 और 6 कितना हो जाता है, 9 हो जाता है, और 3 और 6 को आपस में गुणा करते हैं तो क्या हो जाता है, 18 हो जाता है। तो वो संख्या क्या है, 3 और 6 है। तो दोनों संख्या पता लग गई आपको, 3 और 6, जिसमें से आपको यहाँ पर ऑप्शन क्या दिया गया, सिर्फ 6 दिख रहा है, 3 नहीं दिख रहा है। तो आपके लिए आंसर हो जाएगा ये। अगर आंसर में 6 नहीं होता, सिर्फ 3 दिखता, तो 3 आंसर हो जाता, क्योंकि यहाँ पर एक संख्या पूछी गई है, दो संख्या नहीं पूछी गई है। दोनों संख्या भी वो पूछ सकते थे। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर दिया गया है 0.02 तथा 0.002 के बीच अंतर ज्ञात करें। काफी आसान सा क्वेश्चन है, लेकिन इसको बहुत सारे लोग गलत भी कर सकते हैं, क्योंकि देख करके कई लोग घबरा जाते हैं। डेसिमल में जो चीजें होती है उसमें घबराना नहीं है। आपको 0.02 लिखा गया है, और यहाँ तो आपको सिर्फ डेसिमल के सामने डेसिमल लिखना है, बाकी चीजें को छोड़ दीजिए। डेसिमल के सामने डेसिमल लिखिए। अब यहाँ से जो नंबर दी गई है वो उतार दीजिए। इधर था 0, इधर उतार दीजिए, इधर था इस तरह से। अब ये क्या होगा, आप इसका अंतर निकाल रहे हैं, यहाँ पर कोई चीज नहीं है, इसको 0 लिख दीजिए। अब आप ध्यान से देखिए, ये 20 है और ये 2 है, तो बचेगा क्या, 18। 20 में से 2 जाएगा, ये 0 आप वैसे ही उतार दो, और ये तो ये आंसर हो जाएगा 0.018। तो 0.018 ऑप्शन नंबर ए में है, और यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पर है 161 प्लस, ये भी देखिए सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, और इसमें भी बोर्ड मास का रूल अप्लाई होगा, आपको उसी तरह से सॉल्व करना है। यहाँ पर देखिए 161 प्लस 19 - 2 प्लस 1। तो 19 - 2 को हम पहले सॉल्व करेंगे, तो ये आता है 17, और प्लस में 1। ठीक है, इसके बाद हम जो है बाकी चीज़ें देखेंगे। इधर जो है -3, और ये बड़ी ब्रैकेट। तो यहाँ पर देखिए 161 वैसे ही रहेगा, 17 + 1 18 हो जाएगा,
और उसके बाद यहाँ पर लास्ट में इधर है -3। ठीक है, अब ये मिडिल ब्रैकेट के अंदर है तो पहले इसको सॉल्व करेंगे। 8 और 1 9 होता है, यहाँ 6 और 1 7 और ये 179 -3। अब इस ब्रैकेट के अंदर है ये, इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आता है 176 आंसर, और 176 यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट आंसर होगा। कुछ लोग कहेंगे बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, तो बिल्कुल यही क्वेश्चन आया हुआ है 2018 के एग्जाम में, तो इसलिए इसको हमने यहाँ पर कलेक्ट किया हुआ है। तो ये सारे क्वेश्चन थे जो हमने इस वीडियो के अंदर देखा। उम्मीद करते हैं वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। वीडियो को शेयर एंड लाइक जरूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच, आप सभी लोग का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।